आज हमारे पास एक बस आई हुई थी जिसमें एसी या गैस लीकेज था और एसी गैस बार-बार निकल जा रहा था। हमने इसमें नेटवर्क होल्ड किया है और यहाँ से जो पाइप है इसका सक्शन की लो प्रेशर की पाइप, वहाँ से इसमें गैस कंटिन्यू निकल रहा है। यहाँ पे बुलबुले आ रहे हैं और ये पाइप किसी से मतलब लग के नहीं कटा है, पाइप ही अपने आप मतलब ख़राब हो गया है। उसके बाद यहाँ से बुलबुले आ रहे हैं, एक ही पाइप में कई जगह से अपने आप लीकेज हो रहे हैं। तो हम इस पाइप को नया डालेंगे और इस पाइप को चेंज करेंगे। उसके बाद आपको दिखाता हूँ, इसमें नाइट्रोजन डाला था हमने, ये है नाइट्रोजन का बाटला। इसमें नाइट्रोजन का जो प्रेशर है वो बहुत ज़्यादा नहीं है, नाइट्रोजन का प्रेशर जो है 25 से 30 के आसपास है। और ये अपना घड़ी जिसे हम नाइट्रोजन होल्ड करते हैं, ये हाई प्रेशर की है और इसमें 25 PSI के आसपास इसमें नाइट्रोजन है। तो मिलते हैं अगली वीडियो में। वीडियो को लाइक और चैनल सब्सक्राइब कर देना। जय हिंद।